आज सिटी लगा दिया हमारा ट्रैक्टर में। टारो सिटी है, ये सिटी लगा दिया है इसके अंदर। अब चेक करना है साउंड कैसा होता है। तो हुसल इधर लगा दिया है, इसे देख सकते हैं आप लोग। अभी इसका साउंड चेक कराता हूँ। साउंड इसका साउंड चेक करना पड़ेगा अभी कैसा आता है हमारा बसंत का साउंड को। पहले तो न्यूट्रल कर लेगा, उसके बाद आया। कैसा मार रहा है देखो, चिक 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 मार रहा है। ये है सिटी का पावर। चिक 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 चिक।